अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। आज मैं आपको बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन टिक्टा पल्मोनेरिया के बारे में बताऊंगा। तो आप देख रहे हैं होम्योपैथी विद डॉक्टर। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि टिक्टा पल्मोनेरिया हमारे जिस्म में किस तरह एक्ट करती है। उसके बाद मैं आपको सिम्टम्स के बारे में बताऊंगा और आखिर में हम डिस्कस करेंगे कि कौन कौन सी डिजीज़ में ये मेडिसिन इस्तेमाल की जा सकती है। सबसे पहले चलते हैं एक्शन की तरफ कि ये हमारी बॉडी में किस दौरान एक्शन करती है। सबसे पहले ये कफ में बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। कफ में अगर इसे लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिवली असर करती है। अगर उसके बाद जो दूसरे नंबर पे एक्शन है इसका बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट, वो है रिमेटॉइड आर्थराइटिस में बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अब हम चलते हैं सिम्टम्स की तरफ कि कौन कौन सी सिम्टम्स होंगी। तो आप स्टिक्टा पल्मोनेरिया इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले जो पेशेंट है उसे लगता है कि वो हवा में उड़ रहा है। जब वो बैठा होता है तो उसे इस तरह से चक्कर आते हैं, उसे इस तरह से महसूस होता है कि जैसे वो हवा में उड़ रहा है। उसके बाद जब वो बहुत ज़्यादा बात करता है, ये भी एक सिम्टम है पेशेंट। उसके बाद उसके सर में बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है। जब वो खांसता है खसूसन, तो खांसने के बाद उसे सर में दर्द होता है या खांसते वक्त जब बलगम आती है तो उसे सर में बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है। ये है स्टिक्टा पल्मोनेरिया के सिम्टम्स। उसके बाद अगर आपको महसूस होता है कि आपकी जो नाक है वो बंद रहती है, वो बलगम से या म्यूकस से भरी रहती है और वो बंद रहती है, और उसके बाद जो है वो नाक सूखी रहती है, तो ये भी स्टिक्टा पल्मोनेरिया की सिम्टम है। उसके बाद हम आ जाते हैं जी नाक की तरफ। नाक जो है वो बलगम से भरी हो और उसके बाद जो गला है वो गला दर्द करता हो और वो सूखा रहता हो, तो ये भी एक सिम्टम है। उसके बाद अगर आपको खांसी होती है और खांसी जो है वो सूखी होती है, उसके साथ बहुत ही ज़्यादा आवाज़ पैदा होती है, या जब आप रात को लेटते हैं सोने के लिए तो उसके बाद भी आपको बहुत ही ज़्यादा खांसी होती है, या जब आप सुबह उठते हैं तो आपको बहुत ही ज़्यादा खांसी होती है और खांसी के साथ बहुत ही ज़्यादा बलगम होती है आपको, और इतनी ज़्यादा शदीद खांसी होती है कि खांसते खांसते जो आपका जो सीना है वो दर्द करने लग जाता है। आपको इस तरह महसूस होता है कि आपको जो सारा जिस्म है, जो सारे फेफड़े हैं, वो बलगम से भरे हुए हैं। सुबह-सुबह इस तरह महसूस होता है। उसके बाद अगर आपको रूमेटॉइड आर्थराइटिस है तो आप स्टाइक्टा पल्मोनेरिया के पेशेंट हैं। अगर आपकी उँगलियों में बहुत ही ज़्यादा दर्द है और वो सूजी रहती हैं और जब कोई आपको छूता है वहाँ पे तो आपको बहुत ही ज़्यादा दर्द होता है, तो ये भी स्टिक्टा पल्मोनेरिया की एक सिम्पटम है। उसके बाद जो है अगर आपको अस्थमा है और अस्थमा के साथ रूमेटॉइड आर्थराइटिस भी है और उसके साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा खांसी होती है, तो ये तमाम सिम्टम्स स्टिक्टा पल्मोनेरिया के पेशेंट की हैं। अब हम चलते हैं डिजीज़ की तरफ कि कौन कौन से डिजीज़ में ये इफ़ेक्टिव है। सबसे पहले ये कफ में बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। कफ के बाद अगर आपकी नाक बहुत ज़्यादा बंद रहती है, उसमें बलगम या म्यूकस बहुत ज़्यादा जमा रहता है और आपको नाक बंद हुई महसूस होती है, तो आप स्ट्रिक्टा पल्मोनेरिया इस्तेमाल करेंगे। उसके बाद रूमेटॉइड आर्थराइटिस के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अस्थमा के पेशेंट्स जो हैं उनके लिए भी स्टिक्टा पल्मोनेरिया बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव असर ज़ाहिर करती है। उसके बाद अगर आपको खांसी है और खांसी जो है वो क्रोनिक है, एक लंबे अरसे तक आपको खांसी हुआ है, तो आप स्टिक्टा पल्मोनेरिया इस्तेमाल करेंगे। स्टिक्टा पल्मोनेरिया आप मदर टिंचर या 30 CH पोटेंसी में आधे कप पानी में इसके 20 कतरे डाल के सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैं स्टिक्टा पल्मोनेरिया के बारे में आपको तमाम मालूमात दे चुका हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। थैंक यू।